हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सुमेरा इलेक्ट्रिक में से आशीष सुमेरा। और आज मैं आपको बताऊंगा कि ये जो पंखे का तार है 3 तार, उसमें से मालूम कैसे पड़े कि कॉमन है। ज़्यादातर अंदर से 4 वायर होते हैं, लेकिन 2 वायर को अंदर से ही लूप कर देते हैं ताकि हमको बाहर 3 वायर ही निकल पाए, समझ गए। तो अब 3 वायर है हमारे पास, तो हमको वायर के कलर को अलग अलग दुकान पे सभी अलग अलग रखते हैं। हमको मालूम नहीं है कि इसमें से कौन सा वायर कॉमन है, यानी कि आपको एक दो जो सर्किट होता है, मतलब सॉरी वाइंडिंग वाला, उसका दोनों में से एक एक को जॉइंट कर देते हैं जो कॉमन निकलता है। तो अभी हमारे पास 3 वायर है, तो हमको मालूम कैसे पड़ेगा कि इनमें से कौन सा वायर कॉमन है। तो मैं आज आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो इसके लिए मैंने जैसे कि अगले वीडियो में आपको बताया है कि सीरीज वायरिंग कैसे करते हैं, और मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी डाला हुआ है कि सीरीज वायरिंग कैसे किया जाता है। तो हमें इसके लिए सीरीज की जरूरत पड़ेगा, तो मैं आपको बताता हूँ। आप देखिए, तो फ्रेंड्स ये है अब हमारे पास सीरीज, ये हमारा सीरीज है। तो हम देखेंगे कि पहले मैं बॉडी चेक कर लेता हूँ कि बॉडी चोट नहीं है ना कहीं पे। तो बॉडी चोट नहीं है। अब पहले हम इस तार पे और इस तार पे टच करेंगे, तो आप देख सकते हैं कि लैंप थोड़ा थोड़ा ग्लो होता है, एकदम इसके जैसा फूल नहीं आता। अब यहाँ से यहाँ टच करेंगे तो यहाँ से फूल होता है, यहाँ करते हैं तो फूल होता है। यानी कि हमको मालूम पड़ता है कि अगर ये दोनों करते हैं तो डिम है, इस वायर के साथ कोई भी करो ना तो फूल आता है, समझ गए। यानी कि ये वायर जो है वो हमारा कॉमन है। तो अब इसमें डाल के आपको बताते हैं। अब ये जो कॉमन वायर होता है इसको डायरेक्ट न्यूटन बोला जाता है, तो इसको हम न्यूटन में दे देंगे। और अब जो बाकी 2 वायरिंग रहा उसके साथ हम अपना कैपेसिटर फिट कर देंगे। हम एक न्यूटन में देंगे और एक इधर देंगे। अगर पंखा हमारा उल्टा घूमता है तो इसको छोड़ के इधर देंगे, समझ गए। जैसे कि ये हम पीले को सेंटर में दे देते हैं। और लाल वाला ऊपर। तो फ्रेंड्स अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं। ये हमने देख लिया। ये देखिए इस तरफ घूमता है हमारा,
अगर ये उल्टा है तो ये जो दूसरा वाला जो हमने डाला वो ऊपर डाल देने का, और वो न्यूटन वाला न्यूटन ही रह देने। इस तरफ करेंगे तो इस तरफ घूमेगा, ये करेंगे तो उस तरफ घूमेगा, समझ गए? इस तरफ उल्टा घूमेगा। तो ऐसे हम पता लगा सकते हैं कि हमारा कॉमन वायरिंग कौन सा है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, और हम कुछ समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके हमको सवाल पूछें। और इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहिए अगले मज़ेदार वीडियो के लिए।